कीबोर्ड में अगर कैरेक्टर डिफरेंट बताता है, अगर सपोज़ आप यहाँ पे कीबोर्ड में अगर आप कोई भी वर्ड लिखते हो और वहाँ पे नंबरिकल नंबर अगर आता है, तो हमें उसको कैसे सही करना है या उसको चेंज कैसे करते हैं, इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो जैसे आप देख रहे हैं कि ये लैपटॉप का कीबोर्ड है और कीबोर्ड के अंदर कोई भी कैरेक्टर, जैसे कि कोई वर्ड है जिसे हम उसको दबा रहे हैं, जैसे एन को हम दबा रहे हैं तो उसमें दूसरा कोई लिख के आ रहा है, मतलब जो नंबरिकल कुछ भी वर्ड लिख के आ रहा है जो वहाँ पे सेकेंड ऑप्शन में। देखिए जैसे यहाँ पे हमने नोट पैड में यहाँ पे हम अगर दबा रहे हैं तो इसको प्रेस कर रहे हैं और हमें वहाँ पे कैरेक्टर की जगह पे वहाँ पे नंबरिकल नंबर आ रहा है। तो इस नंबर को हम सेट कैसे करेंगे, आप देखिए यहाँ पे हम कर रहे हैं और हमारा ये हो नहीं रहा है। यहाँ पे हम के दबा रहे हैं, आप देखिए यहाँ पे देखिए नहीं आ रहा है, यहाँ पे नंबर आ रहा है। तो अगर इसको हमें सेट करना है तो हम किस तरीके से सेट करेंगे, हम इस कीबोर्ड में आता है तो इसमें कीबोर्ड का प्रॉब्लम नहीं है, इसमें इसकी सेटिंग का प्रॉब्लम है और एकदम सिंपल सा सेटिंग है। उस सिंपल सेटिंग को हम यहाँ पे करते हैं। जैसे भी ये देख ली, यहाँ पे फंक्शन का बटन है, देखिए इसको प्रेस करिएगा और यहाँ पे कीबोर्ड में देखिए ये F11, ठीक है, F11 को आप प्रेस करिएगा। F11 को प्रेस करेंगे एक साथ में तो वहाँ पे चेंज हो जाएगा, कीबोर्ड आपका जो रहेगा नॉर्मल वेब में चालू हो जाएगा। जैसे भी यहाँ पे हम देखिए नंबर प्रेस कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए ये आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको यहाँ पे चेंज कर सकते हो। जैसे अभी हम यहाँ पे के प्रेस कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें के आ जाएगा। तो जितने भी वर्ड हैं आप यहाँ पे एम प्रेस कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए एम आ रहा है। तो इस तरीके से आप उसको चेंज कर दीजिए तो यहाँ से आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए अभी हम ओ या जे या कोई भी वर्ड यहाँ पे जो जो कीबोर्ड पे नंबर दिख रहे हैं उसको हम प्रेस कर रहे हैं तो वो हमारा नॉर्मल वेब में चालू हो जाएगा। और आप देख सकते हो इसको कि यहाँ पे आप नोटपैड में जाके इसको चेक कर सकते हो। चेक करने पे आप देखिए यहाँ पे नॉर्मल जैसे होता था वैसे आप आकर देखिए एल के जे यू या ओ जो भी वर्ड हम दिख रहे हैं एम, यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे आ गया है। तो इसको चेंज कैसे करने का मैंने आपको बता दिया। इसमें फंक्शन और F11 प्रेस करना है, ये दो आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो आपका कीबोर्ड का सेटिंग नॉर्मल में हो जाएगा और वो चेंज हो जाएगा दोस्तों। उनके F हैं और ये 11, ठीक है, F11 दोनों को हमें साथ में ही प्रेस करना है। देखिए यहाँ पे हम प्रेस कर देंगे तो हमारा देखिए यहाँ पे चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका कीबोर्ड का कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेटिंग का नॉर्मल सिंपल सा प्रोसेस है, आप उसको कर दीजिए और आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा और सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको कुछ दिक्कत आ रहा है, कुछ क्वेश्चन है, क्यूरी है या नहीं हो रहा है तो आप मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं आपका उसमें रिप्लाई करूँगा और आपको इसमें हेल्प करूँगा, ठीक है दोस्तों। देखिए ये फंक्शन का होता है, हर कीबोर्ड में होता है और उसके बाद में F11 आपको प्रेस करना है। तो यही दो की को आप ध्यान में रखिएगा। आपके कीबोर्ड का कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ आपके सेटिंग्स का प्रॉब्लम है, कीबोर्ड की सेटिंग का प्रॉब्लम है। नॉर्मली ये हो जाता है और कीबोर्ड वगैरह कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखो हमने यहाँ पे चेंज कर दिया, यहाँ पे जितने भी वर्ड है एकदम क्लियर आ रहे हैं और यहाँ पे नंबरिकल वर्ड 1 2 3 4 या कोई नहीं आ रहा है। तो ये इस तरीके से F1 करके F फंक्शन और F11 प्रेस कर दीजिएगा, आपका प्रॉब्लम 100% सॉर्ट आउट हो जाएगा। ये एसर, लिनो, HP, डेल हर लैपटॉप में ऑप्शंस होता है, आप कोई भी लैपटॉप का प्रॉब्लम इस तरीके से सॉर्ट आउट कर सकते हैं अगर कीबोर्ड का फंक्शन का प्रॉब्लम है तो।